एक दिन सब खत्म हो जाएगा। ये गुस्सा, ये नफरत, ये भाग दौड़। हम उन बातों पर लड़ रहे हैं जिनका 10 साल बाद कोई वजूद नहीं होगा। हम उन लोगों से नाराज हैं जिन्हें हम शायद फिर कभी नहीं देख पाए। जिंदगी बहुत छोटी है यार, इसे नफरत में नहीं खुशी में बिताओ। माफ करना सीखो, आगे बढ़ो और खुश रहो।